गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल बाबा दीप सिंह पब्लिक स्कूल। सो अज असी करांगे इंग्लिश दा वर्क। इंग्लिश विच अज असी करांगे साउंड ऑफ यू। सो सब तो पहला तुसी अपनी इंग्लिश की नोटबुक निकालो, उहदे उपर डेट एंड डे लिखना है। नैक्सट असी हैडिंग पावांगे साउंड ऑफ यू। सो लिखना स्टार्ट करांगे। सब तो पहला असी बी वाले वर्ड लिखे ने जिन्हां दे विच बी आउंदी है लास्ट ते, जिवें कि टब बब। उस तो बाद असी जी वाले लिखे ने जिवें मग जग। उस तो बाद असी पी वाले लिखे ने। सो इस तरह तुसी लाइन वाइज करना है, जिवें कि सब तो पहले तुसी बी वाले लिख सकते हो, जी वाले लिख सकते हो, पी वाले लिख सकते हो, इस तरह लिख सकते हो। सो स्टार्ट करते हैं। सब तो पहला TUB टब, BUB बब, MUG मग, JUG जग, CUP कप, PUP पप, RUB रब। इनू तुसी राइट भी करना है तो लर्न भी करना है। अपनी इंग्लिश की नोटबुक उपर तुसी नीट एंड क्लीन वर्क करना है। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू सो मच।